पहले आप यह रोमांटिक रिंगटोन चुनो। अच्छा बाबा, आई लव यू, आई लव यू, आई लव यू। अब तो फोन उठाओ। तो दोस्तों कैसा लगा ये रिंगटोन, है ना एकदम ज़बरदस्त। तो दोस्तों ऐसे ही रिंगटोन आप अपने फ़ोन में सेट करना चाहते हो तो प्लीज़ ध्यान से यह वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। आज यह वीडियो में मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट बताने वाला हूं कि जहां से आप एकदम मस्त मस्त लेटेस्ट रिंगटोन अपने फ़ोन में डाउनलोड कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, और अपनी फेवरेट रिंगटोन अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। एकदम ज़बरदस्त मस्त वेबसाइट लाया हो तो प्लीज़ बिना स्किप किए यह वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करूँ इससे पहले जल्दी से वीडियो लाइक कर दो, नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दो ताकि मेरे नए सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों आपने अभी से सुनी है, वैसे ही रिंगटोन डाउनलोड करने के लिए आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको टाइप करना है रोमांटिक रिंगटोन। सिंपली इतना लिख आप सर्च करोगे तो आपके सामने कई सारी वेबसाइट आ जाएगी। देखो दोस्तों इस तरह। तो सिंपली आपको नंबर 3 पर जो वेबसाइट है उसे ओपन कर लेना है। देखो दोस्तों उसे ओपन करोगे तो आपके सामने एकदम मस्त मस्त एकदम रोमांटिक रिंगटोन आ जाएगी। देखो दोस्तों सिंपली इस तरह आप कोई भी रिंगटोन बजा के चेक कर सकते हो। आपको जो भी रिंगटोन पसंद आए वो अपने फ़ोन में सेट कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों एकदम ईजीली। अब कोई भी रिंगटोन डाउनलोड करने के लिए सिंपली रिंगटोन में क्लिक करना है। रिंगटोन में क्लिक करोगे तो आपके सामने रिंगटोन डाउनलोड करने का ऑप्शन आएगा। तो सिंपली वहाँ क्लिक करके आप रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हो एकदम इजीली।